कबल में हाईस्कल पिला सहरांचल में बढ़ुची बेआईन कप सिरप कारोबार बढ़ी चली कोरेक्स कप सिरप प्रबल चाहिदा एहार बजार दर मात्र 71 टंका थिबा बेले बेआईन भावे 500 रु 600 टंका बिक्री होउछि। मुख्यतः सहरांचल में एहार धूम बेपार चली मद बदल में कोरेक्स निशारे चूर हेउछि युवपीढ़ी। स्वास्थ्य विशेषज्ञों कथा शुणिले होश उड़ीजिब। केवल युवपीढ़ी कहीं माइनर बा नाबालकों को मध्य कबलित कर सारी एही कोरेक्स निशा। एक तथ्य अनुसार प्रति 10 जन रे जड़े नाबालक कोरेक्स निशा करुछि। थरे कोरेक्स व्यवहार करिबा परे विथड्रॉल सिम्पटम्स देखा देउछि, जहा फଳରେ पुणी कोरेक्स निशा करिबा को बाध्य हेउछंती। धीरे धीरे एही विष पूरा शहर को जरिबा को बसिलानी। स्टार्ट होला परे जदी एडिक्टेड हे गला परे छाड़वा तो बहुत यूजुअली डिफिकल्ट होचे। विथड्रॉल सिम्पटम माने बहुत इनटॉलरेबल हे आसी, बॉडी पेन, लूज मोशन, आखिरु पानी बाहरवा, चिल्स, ठंडा लागवा। एबे नजर पकांतु एही तथ्य उपरे। केवल संबलपुर गत 11 मास मध्य 32,543 बोतल कप सिरप जबत होईछि, जार मूल्य 32,54,300 टंका। सेहीपरि 115 मामला 360 जन को बांधिछि संबलपुर पुलिस। 5,74,000 नगद टंका, 77टी मोबाइल, 62टी बाइक और 15टी चारिचकिया गाड़ी जबत करिछि पुलिस। एही संख्या बड़ लागुथाई पारे, किंतु बुद्धिजीवी कहवा कथा यह समुद्र को संखे। कारण सहरर प्रतिटी गलिकंदी निशा कारबार चली। एही सहररु गाँ को मध्य व्यापुछि कप सिरप निशा। एही कारबार रे बड़बड़िया हाथ थिबारु पुलिस मध्य लोक देखाणिया एक्शन नेउथिबा अभियोग हेउछि। देखुछु जे प्रकृति रे कोरेक्टा प्रमोट ही करूछि। पुलिस नहीं चाहे गुठे प्रमोट नहीं पारे, आज्ञा गुठे नहीं पारे। 100टा छाड़ दबो, 5टा धरे दबो। इटा काहे ठकुछ तुमे? हमकु ठकुछ, लोक ठकुछ, सरकार ठकुछ। एबे जो कोरेक्स जो हिसाब रे व्यापिलानी तो आग को एमान को सब माने जो ये खोखला कर दो एमानकर माने शरीर रे किछि रहिबनी, सन मुंड रे किछि रहिबनी, से माने भविष्यत देशर भविष्यत अंधार हे जिवो। जो माने कप सिरप व्यापार करूछंती सेमानकर संपत्ति बाज्याप्त हेबो बोली एसपी कहिथिले, किंतु खुल्लम खुल्ला चलीछि व्यापार। नाबालक नाबालिका एमिति युवा पीढ़ी को बर्बाद करुछि कप सिरप निशा। संबलपुर वीडियो जर्नलिस्ट सुब्रत लिपन होता कनक न्यूज।